हाय गाइस, उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। आज देखिए मैं स्कूटी पे यहीं पर हूँ, धुआं मार रही थी। आप देखिए कैसे बनाते हैं। धुआं मार रहे थे, आप इसका पार्ट्स देख सकते हैं। ये देखिए धुआं मारी, इसका पिस्टन है और ये इसकी ब्लॉक किट है। ये ब्लॉक किट में भी मार लगी हुई है और ये इसका हेड है स्कूटी का। ये देख सकते हैं आप लोग। मैं खोल चुका हूँ, अगली वीडियो बनाऊंगा उसमें इंजन बांधने की, देखिएगा आप लोग।